चमेली जब खाना लेकर आती है तभी वो देखती है कि उसका बंटा पति तो किसी लड़की के साथ नैन लड़ाई कर रहा है। जो सब ये बॉक्सर और ये लंबू देख लेता है तभी चमेली खाना लेकर वापस चली जाती है। और अब चमेली गंदा सा खाना लेकर आती है और उसे खोलने लगती है, लेकिन ये बंटा तो अभी भी उसी में लगा होता है। जो सब देखकर ये दोनों खुश हो रहे थे तभी ये चमेली खाना खोलकर जाती है और एक हॉट डॉग लेकर आती है। और तभी वो देखती है कि उसका पति बंटा तो उसकी ही फोटो को एडिट कर रहा होता है। जो सब देखकर चमेली खुश हो जाती है और फिर जाती है और फिर से फ्रेश खाना लेकर आती है और बिरयानी भी लेकर आती है और बंटा से खाने को कहती है और बंटा खाना खाने लगता है। जो सब देखकर इन दोनों को अच्छा नहीं लगता, इसीलिए अब ये दोनों जो गजब कलाकारी करते हैं उसे जानने से पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो वो देखने के लिए पार्ट 2 कमेंट में लिख दीजिए प्लीज।